कार्ड ये योजना विश्व में एकमात्र ऐसी है। इसी के तहत आज अरुणाचल प्रदेश सरकार के द्वारा भी राजधानी ईटानगर का It's my pleasure to welcome all of you to this state-level event being held as part of the nationwide interaction of beneficiaries under the flagship National Public Welfare Programs with the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji. You are aware that the government has undertaken a multitude of schemes focusing on improving the ease of living of beneficiaries and catering to their diverse needs in a comprehensive and convergent manner. Many of the schemes launched in the recent past now aim at saturating the entire universe of eligible individuals or families under the visionary leadership and the inspiring call of Honorable Prime Minister and the dynamic, purposeful guidance of Honorable Chief Minister. Development of various frameworks such as the socioeconomic caste census, Aadhaar, bank accounts, mobile networks, electronic payment gateways, etc. have helped the central and state governments to unambiguously identify such beneficiaries and provide targeted assistance through direct benefits transfer. Today's interaction is with the beneficiaries of the following schemes programs. Pradhan Mantri Awas Yojana, both Grameen and Urban, Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, Pradhan Mantri Ujwala Yojana, Poshan Abhiyan, Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, Swachh Bharat Mission, both Grameen and Urban, Jal Jeevan Mission and Amrut Scheme, Pradhan Mantri Swanidhi Scheme, One Nation, One Ration Card, Pradhan Mantri Garib Kalyan Ann Yojana, Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, Ayushman Bharat Health and Wellness Centers, and Pradhan Mantri Mudra Yojana. किसानों के लिए भरपूर विकास योजना और कल्याण योजनाएं हैं। उनमें से एक है कल्याण योजना जो हम प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के नाम से जाने जाते हैं, शॉर्ट में संक्षेप में पीएम किसान। अंडर दिस प्रोग्राम जो लैंड होल्डिंग फार्मर्स है उसका इनकम सपोर्ट ₹6,000 पर ईयर दिया जाता है और वो जो अमाउंट जो है वो उसका बैंक अकाउंट में थ्रू डीबीटी डायरेक्टली डिपॉजिट होते हैं। इसमें केवल लैंड होल्डिंग फार्मर्स इंक्लूड है, इसमें लैंड लेस फार्मर्स एलिजिबल नहीं है क्योंकि उसके लिए कोई दूसरा स्कीम है। ऑल द फार्मर्स जितने भी लैंड होल्डिंग फार्मर्स हैं ही कैन अवेल इस स्कीम। कोई एक्सेप्शन है, उस एक्सेप्शन है जो ये स्कीम को नहीं ले सकता है, मैं कुछ बता देता हूँ। फॉर्मर एंड प्रेजेंट होल्डर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट लाइक फॉर्मर एंड प्रेजेंट मिनिस्टर्स, फॉर्मर एंड प्रेजेंट मेंबर्स ऑफ लोकसभा राज्यसभा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, former and present chairperson of district panchayat, any serving or retired officials as well as employees under the central and state government, all retired pensioners to get a monthly pension of ₹10,000 or more, any individual who paid their income tax in the last assessment year, professional like doctors, engineers, lawyer, chartered accountant and arbiter, they cannot avail this scheme. Jitna bhi land holding farmer hai ये स्कीम को देखें। लास्ट ईयर हमने कितना डिस्कस किया ये प्रोग्राम के अंदर में, अब देखिए लास्ट ईयर 2021-22 में थ्रू डीबीटी मोड हमने 56 करोड़ 44 लाख और 4000 अमाउंट जो है उन लोग का अकाउंट में डिपॉजिट किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तखन पर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट और फिशरी डिपार्टमेंट को हम बहुत तहे दिल से थैंक यू बोलना चाहते हैं। हमारा ऑफिसर, हम लोग का जो ऑफिसर है, हम लोग को गांव-गांव में आके बहुत कुछ तकनीक दिया है खेती करने के लिए और गवर्नमेंट का स्कीम लाभ लेने के लिए आइडिया दिया है। फॉर्म वगैरह हम लोग को ऑफिस में इन्वाइट किया और बहुत कुछ आइडिया दिया है। इसी स्कीम से हमको एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर योजना का तहत से हमको ट्रैक्टर मिला है। उसके बाद और प्रधानमंत्री कृषि योजना का तहत से हमको खेती में स्प्रिंकल सेट मिला है और पानी पाइप दिया गया है, तो मेरा खेती में अच्छा से लगा कि हम ये करता है। तो उसके बाद और हमको इस बार ये से
फिशरी डिपार्टमेंट से हमको प्रधानमंत्री मत्स्य योजना मछलियाँ का कुछ योजना वो स्कीम से हमको पुकरी बनाने के लिए शायद 1 लाख का करीब हमको गवर्नमेंट की तरफ से दिया है। तो अभी हम उस प्रोजेक्ट से ये स्कीम से लाभ ताकि अभी हम कुछ डिपेंडेबल है और थोड़ा बहुत फाइनेंशियल साउंड हो गया। तो जैसे हमको यह भी अभी हमको मेरा चारों ये से मतलब एक्सपीरियंस से हमारा करीबन 6-7 लाख ईयरली हमको इनकम मिल जाता है। तो अभी हमको बहुत फाइनेंशियल डिपेंडेंट है और ऐसे हम ग्रेजुएट फ्रॉम बीकॉम किया है, बैचलर ऑफ कॉमर्स किया है। तो मेरा प्रोफेशनल अभी हम खेती में टारगेट किया हूँ। उसके बाद अभी मेरा ये से हम लोग का गवर्नमेंट को हम बहुत थैंक यू देना चाहते हैं। लास्टली हम लोग का ये श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और अच्छी पेमा खांडू का नेतृत्व में बहुत सा हम लोग का फार्मर के लिए अच्छा अच्छा स्कीम लाया है। तो इसमें हम सब मेरा अच्छी और अबू आने को तो नहीं बोलेगा लेकिन मेरा एज ग्रुप मेरा यंग ग्रुप को हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप लोग भी खेती बाड़ी ये में प्रोफेशनल आप लोग भी ध्यान देगा तो आप लोग भी नौकरी से ज़्यादा इससे आप कमाई कर सकते हैं। जो तकलीफ खास करके जो माओं को और जो बहनों को जो हो रहे थे पानी धोने में और उसके चलते जो इकोनॉमिक इम्पैक्ट था हेल्थ पे पानी कमी के वजह से और जो शिशुओं को खास करके जो आईक्यू लेवल जो बताया जाता है कि जो पहले एक साल में अगर बच्चे को अच्छा पानी मिल जाए तो उसका आईक्यू लेवल इंटेलिजेंस लेवल काफ़ी बढ़ जाता है तो उसके चलते वो कंट्रीब्यूट नेशन को कर सकते हैं। तो इन सब बातों का को संज्ञान में लेते हुए ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने जल जीवन मिशन का घोषणा 15 अगस्त 2019 को रेनफोर्ड से किया और उस आह्वान में उन्होंने अपील ये भी किया स्टेटों को कि इसे स्टेट साझेदारी निभाते हुए इस प्रोग्राम का एक कम्प्लीशन करें और इस बात को आपके समक्ष में रखने के लिए मुझे बेहद खुशी महसूस हो रही है कि हमारे जो मुख्यमंत्री जी है इस बात को आगे ले जाते हुए अरुणाचल जल संकल्प का यहाँ पे अनाउंसमेंट किया जिसके तहत हम जल जीवन मिशन में 10% स्टेट शेयर तो दे ही रहे हैं लेकिन काफी स्कीम्स जो है स्टेट के ओर से 100% फंडिंग के रूप में जल जीवन को कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो उसके लिए एक ताली तो बजना चाहिए हमारे सरकार के लिए। थैंक यू सो मच। अगर हम ऑब्जेक्टिव्स को देखें जल जीवन मिशन के तो बेसिकली हमें पर्याप्त पानी 55 लीटर्स कम से कम लोगों के लिए हर घर पे हर समय अच्छे प्रेशर के साथ हमें अरेंज करने होंगे और साथ ही साथ सिर्फ घरों पे नहीं स्कूल में आंगनवाड़ी में आपके जो हेल्थ सेंटर्स में कम्युनिटी बिल्डिंग्स में इन सभी जगहों पे भी हमें पानी का अरेंजमेंट करना पड़ेगा। और इसके अलावा इस प्रोग्राम के तहत हमें 5 महिलाओं को हर गांव में वाटर क्वालिटी टेस्टिंग के ऊपर जो फील्ड टेस्टिंग की है उस पर हमें ट्रेनिंग देना होगा ताकि वो टेस्ट जो है गाँव में खुद कर सके और उसके साथ साथ हमें जो 5 अनएम्प्लॉयड यूथ है गांव के अंदर उनको भी ट्रेनिंग देने होंगे प्लम्बिंग में मेसनरी में और पंप ऑपरेशन में ताकि कम से कम जो मिनिमम मेंटेनेंस के काम है गांव के अंदर वो खुद कर पाए। एंड ऑब्जेक्टिव अगर प्रोजेक्ट की हम देखें तो हमारे कोशिश यही है कि एक सशक्तिकरण हो कम्युनिटी का, कम्युनिटी एंड में इस प्रोग्राम को प्रोजेक्ट को स्कीम को टेक ओवर कर ले, वो खुद मेंटेन करे, वो सेंस ऑफ ऑनरशिप उसमें डेवलप हो और एक उनमें पावर आ जाए। आज जैसे डिपार्टमेंट को उसको वाटर कनेक्शन के लिए बोलना पड़ रहा है वो बोलना ना पड़े, वो खुद ही कनेक्शन अपने तौर पे गांव में ही डिसाइड कर ले। हम लोग का यहाँ में पानी टेस्ट करने वाला 3 मेंबर्स है तो हम लोग बस्ती में ऐसा आधा आधा डिवाइड किए हैं। तो जल जीवन का पानी मिलके बहुत अच्छा लगा है बस्ती में। हम लोग का पीवेलो ठंडा दिन में पूरा पानी सूख जाता था, अभी तो गवर्नमेंट लेके अच्छा किया है, हम लोग को सुविधा मिला है और हम लोग घर घर से प्रसाद प्रसाद उठा के और ये एक तो नलका को रखा है हम लोग का बस्ती का देखभाल करने के लिए पानी ऑन ऑफ करने के लिए उसको 2000 रुपया देता है और जो पैसा बच जाता है उसको अकाउंट में रखता है।
जल जीवन मिशन आने से पहले हमारे यहाँ पर पानी का काफ़ी दिक्कत होता था। जब से जल जीवन मिशन पहुँच चुका है हर घर पे काफ़ी सुविधा आ चुका है, खास करके महिलाओं को, क्योंकि उन्हें पानी लेने के लिए काफ़ी दूर जाना पड़ता है और उन्हें काफ़ी टाइम लगता है आने के लिए जाने के लिए। वो टाइम को अभी जल जीवन मिशन पहुँचने के बाद वो टाइम को अभी हम लोग घर में अच्छा कुछ अच्छा समय के लिए बिता सकते हैं। तो खास करके स्टूडेंट को भी, और वो भी पानी लेने के लिए जाने की तकलीफ होते हैं, फिर वो अभी वो टाइम को वो अपना पढ़ाई के लिए दे सकते हैं। जल जीवन मिशन पहुंचने के बाद हर घर में काफ़ी सुविधा हो चुका है। हम लोग जल जीवन मिशन के लिए हम लोग ग्राम सभा कंडक्ट करना है। ग्राम सभा कंडक्ट करने के बाद हम लोग जल जीवन मिशन के बारे में हम लोग गाँव वालों को, जो हमारे बस्तियाँ हैं उन लोग को हम लोग अवेयरनेस देना है। हमारा एक इम्प्लीमेंटिंग सपोर्ट एजेंसी है जो एनजीओ के तहत और हमारे डिपार्टमेंट के साथ और हमारे जितना भी फेयरी मेंबर्स हैं उन सब का भी बहुत इसमें भागीदारी है। हम सब मिलकर इन लोग को अवेयरनेस देना है। अवेयरनेस देने के बाद किस तरह इम्प्लीमेंट करना है, हमारा एक जल जीवन मिशन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक गाइडलाइन है। हमारे इन ब्लेज कंपोनेंट का एक हम लोग का 5% भागीदारी है। 5% हम लोग कम्युनिटी उसको पैसा या उसको लेबर कोई भी उसको हम लोग मदद करना है इम्प्लीमेंट पूरा कंप्लीटेड होने के लिए, सक्सेस होने के लिए। तो उसका तहत हम लोग पैसा तो नहीं दे पाता, लेकिन उसको हम लोग वेजेस में हम लोग जैसे पाइप लाइन करने में, हम लोग पाइप बिछाने में, हर घर में जो टैप पहुँचाने में हम लोग उसका लेबर का काम कर देते हैं। हम सब मिलके गांव वाला सब करते हैं और जो भी नहीं किया उनको भी मैं बोल रहा हूँ, हम लोग का 5% जो भागीदारी उसको करना है। तो जल जीवन के तहत आज हमको बहुत फिल्टर्ड पोर्टेबल वाटर 4 लीटर हमको 55 लीटर पर डे मिल रहा है हमारे गांव में और हमारे जो भी टाउन में हो या जो भी हो। और हमारे फिल्टर वाटर को कैसे टेस्ट करना है, हमारे ISA डिपार्टमेंट और हमारे NGOs बहुत है, जैसे वो लोग टेस्ट फील्ड टेस्ट किट को हमारे आशा आंगनबाड़ी और हमारे BWS ब्लेस सैनिटेशन कमिटी को हम लोग का ऑलरेडी ट्रेनिंग दे चुका है। और वो लोग पानी को टेस्ट करते हैं हम लोग का ये पानी फिल्टर पोर्टेबल वाटर है ना नहीं है। अगर ये लोग टेस्ट करने के बाद अगर वो लोग सर्टिफाइड करेगा तो हम लोग घर में जल टैपिंग करने देते हैं। अगर जब तक टेस्ट फेल होता है तो हम लोग घर में टैपिंग होने नहीं देंगे, होने नहीं देना है। तो इसका तहत हम लोग आज बहुत साफा पानी और मिल रहे हम लोग अरुणाचल में, और खास करके जल जीवन अरुणाचल में बहुत सक्सेसफुल एक गवर्नमेंट का मिशन रहा। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना वॉज लॉन्च ऑन 23rd September 2018 बाई ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर अलॉन्ग विथ ऑल द स्टेट्स। द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस स्कीम इज टू रिड्यूस आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसिस ड्यूरिंग टाइम ऑफ हॉस्पिटलाइजेशन वेन यू आर एडमिटेड इन हॉस्पिटल। बेनिफिट्स आर on cashless hospitalization, it's not a kind of reimbursement, and treatment packages like almost all the specialties are covered, but then they are grouped into 27 specialties. We extend the health coverage of up to 5 lakhs per family per annum, and there is no family size limitation on the family size or age or any pre-existing conditions. But then these beneficiaries are identified based on the socio-economic caste census of 2011. So, but a state government has taken the burden of other citizens. So, with the combination of Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana and Chief Minister Arogya Arunachal Yojana, we have almost gone into kind of universal health coverage. So we have empaneled hospitals, and we have a dedicated health desk in empaneled hospitals where there are Arogya Mitras, and Arunachal we have Ramakrishna Mission, then Tomo River, then Bakinpatin, and all the other district hospitals. We have around 90,000 families and around 4.2 lakhs individuals who are identified as per the SCCS beneficiaries. Of this, we have so far identified 52,000 families.
इंडिविजुअल्स कंप्राइजिंग इन 16,000 फैमिलीज। हाउस वाइफ पे घर में बैठ बैठ के इनकम करने नहीं सकते हैं। मेरा जो एक्चुअली बीमार जो पायल्स था ना, पायल्स को हम ये स्कीम से 50% मैक्सिमम हमको फ्री कर दिया है, दवाई दवाई भी जिपरा दे दिया है। इसलिए मेरा जनता लोग से मैं यही दरख्वास्त करता हूँ, सभी लोग यही स्कीम में रजिस्टर कर लीजिए, आप लोग के लिए बहुत ही फायदेमंद है। और हम लास्ट में यही बोलते हैं कि मेरा PM मोदी सर जी, थैंक यू, मेरा दिल से धन्यवाद। और CM पेमा खांडू जी सर से भी थैंक यू ये स्कीम को ला देने के लिए। और ये स्कीम को लेके हम गरीब लोग के लिए बहुत ही फायदेमंद है और ट्रीटमेंट भी अच्छा है। और आप लोग भी ये फायदेमंद को देख के आप लोग भी आइए और रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। जब मैं बीमार था 2019 में, मेरा गायनी का प्रॉब्लम था, तो उसमें मेरा तमोरी बाई हॉस्पिटल ट्रिम्स में मेरा ऑपरेशन चला। तो ये आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ये बेनिफिशियरी कार्ड के हिसाब से हमें बहुत लाभ मिला। तो मेरा ट्रीटमेंट भी यही कार्ड से हमें बहुत अच्छा फुलफिल हो गया। तो आप लोग जो भी बनाए आप लोग भी बना लीजिए, इस कार्ड में रजिस्टर करवा लीजिए, सबके लिए बहुत अच्छा है, हम लोगों के लिए, पब्लिक लोगों के लिए। और हमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और हमारा यहाँ का CM पेमा सर, आप दोनों को मैं दिल से बहुत धन्यवाद करता हूँ कि प्रधानमंत्री आवास योजना है। तो 2016 में स्टार्ट किया था हमारा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब। उसके बाद उनका जो मकसद था, करीब 3 करोड़ घर बनाना था पूरा थ्रू आउट द कंट्री। उसके तहत अरुणाचल प्रदेश गवर्नमेंट को भी करीब 36,000 घर उन्होंने टारगेट दिया था, 2016 में स्टार्ट किया था। उसके बाद कुछ इश्यूज के कारण हमारा जो इम्प्लीमेंटेशन उतना अप टू द मार्क नहीं था, लेकिन अभी पिछले 1 साल के अंदर हमने अभी 25,000 जो घर है अभी अंडर कंस्ट्रक्शन में है, करीब 37,000 में 25,000 का अंडर कंस्ट्रक्शन है, अनदर 6 मंथ्स में वो कंप्लीट होगा। बाकी का 9,000 जो है हमने जो सैचुरेशन रखा है वो 30 सितंबर 2023। हमारा लक्ष्य, हमारा एम्बिशन यही है कि मैं 30 सितंबर 2023 तक जो टारगेट भारत सरकार ने दिया हम पूरा कंप्लीट करेंगे। ये अभी यूनियन होम मिनिस्टर साहब आए थे नमसाई में, उन्होंने इसको लॉन्च करके 25,000 लोगों को DBT मोड पे उन्होंने फंड्स देने का उन्होंने बटन दबा के शुरू किया था। मोदी जी साहब स्कीम जितना का 1,30,000 जी ला हो गए मुँह हम हो गए नाम ने नमे नाम ने लई ला जे हो गए ब्रिक हम ऐसे कम दीपा अम्बी फिरी कम पाइपा हो गए ये से कम पाइपा हो पाई कुग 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 बे वो कि जे हिंपू ही ला दे वो अले बे दो दे हो गए मोरिंग टाइम मोदी जी हम लोग भी पहले झुपड़ी घर में बम्बू तुत्ता बना घर में बैठ रहा था, और मोदी सिंह से मिलके हम लोग अभी घर घर सब पूरा अच्छा हो गया। ये गैस सेस भी पाइप सहेब पानी सहने पूरा अच्छा मिल रहा है, सीधे घर जो पूरा अच्छा मिल रहा है। श्री भीमा काली मंदिर का रेखा चित्र भी माननीय प्रधानमंत्री जी को भेंट किया जा रहा है। आप सभी को ये जानकर हार्दिक प्रसन्नता होगी कि ये रेखा चित्र शिमला स्थित कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स के बच्चों द्वारा बनाया गया है। किसानों श्रमिकों के लिए जहां मानधन पेंशन योजना की शुरुआत की, तो सभी के लिए अटल पेंशन योजना की भी। साथ ही किसान सम्मान निधि के तहत सरकार देश के किसानों को सालाना 6,000 रुपए की सम्मान राशि दे रही है। इसके अलावा प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना के जरिए संपत्ति विवाद को कम करने और ग्रामीण इलाकों में मालिकाना हक सौंपे जाने की एक बड़ी पहल भी हुई। आर्थिक सामाजिक विकास की कड़ी में एक और महत्वपूर्ण योजना जल जीवन मिशन देश में शुरू हुई। पानी की कमी से जूझते इलाकों तक पाइप के जरिए शुद्ध पेयजल पहुंचा और करोड़ों परिवारों के जीवन स्तर में आमूलचूल सुधार हुआ। जल जीवन मिशन के तरफ से घर घर टूटियां लग गई है, अब कोई दिक्कत नहीं।
जरूरत कुपोषण के कुचक्र को तोड़ने की भी थी। सरकार ने चुनौती का समाधान करने के लिए साल 2017 में मातृ वंदना योजना और साल 2018 में राष्ट्रीय पोषण अभियान की शुरुआत की। सरकार ने स्वास्थ्य सुविधाओं को विस्तार देते हुए आयुष्मान भारत जैसी महत्वाकांक्षी योजना भी शुरू की। योजना से 10 करोड़ से अधिक परिवारों को मिली सालाना 5 लाख रुपए के मुफ्त इलाज की निश्चिंतता। अब एक और जहां गरीबों का इलाज आसानी से हो पा रहा है, वहीं जन औषधि केंद्रों ने मरीजों तक सस्ती दवाएं पहुंचाने में बड़ी भूमिका निभाई है। आज मेरे जीवन में एक विशेष दिवस भी है और उस विशेष दिवस पर इस देव भूमि को प्रणाम करने का मौका मिले, इससे बड़ा जीवन का सौभाग्य क्या हो सकता है। आप इतनी बड़ी तादाद में हमें आशीर्वाद देने के लिए आए, मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। अभी देश के करोड़ों करोड़ किसानों को उनके खाते में पीएम किसान सम्मान निधि का पैसा ट्रांसफर हो गया, पैसा उनको मिल भी गया और आज मुझे शिमला की धरती से देश के 10 करोड़ से भी ज्यादा किसानों के खाते में पैसे पहुंचाने का सौभाग्य मिला है। वे किसान भी शिमला को याद करेंगे, हिमाचल को याद करेंगे, इस देव भूमि को याद करेंगे। मैं इन सभी किसान भाइयों बहनों को भी हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं, अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं। साथियों, ये कार्यक्रम शिमला में है लेकिन एक प्रकार से कार्यक्रम आज पूरे हिंदुस्तान का 8 साल की पूर्ति में ऐसा कार्यक्रम होना मन को बहुत सुकून देता है, आनंद देता है। और फिर मेरे सामने सुझाव आया कि हम एक कार्यक्रम हिमाचल में करें, तो मैंने आंख बंद करके हाँ कह दिया, क्योंकि मेरे जीवन में हिमाचल का स्थान इतना बड़ा है और खुशी के पल अगर हिमाचल में आकर के बिताने का मौका मिले तो फिर तो बात ही क्या बनती है जी। आज इसलिए मैंने कहा कि 8 साल के निमित्त देश का ये महत्वपूर्ण कार्यक्रम आज शिमला की धरती पे हो रहा है, जो कभी मेरी कर्म भूमि रही, मेरे लिए जो देव भूमि है, मेरे लिए जो पुण्य भूमि है, वहां पर मुझे आज देशवासियों को इस देव भूमि से बात करने का मौका मिले, ये अपने आप में मेरे लिए खुशी अनेक गुना बढ़ा देने वाला काम है। साथियों, 130 करोड़ भारतीयों के सेवक के तौर पर काम करने का मुझे आप सबने जो अवसर दिया, मुझे जो सौभाग्य मिला, सभी भारतीयों का जो विश्वास मुझे मिला है, अगर आज मैं कुछ कर पाता हूं, दिन रात दौड़ पाता हूं, तो ये मत सोचिए कि मोदी करता है, ये मत सोचिए कि मोदी दौड़ता है, ये सब तो 130 करोड़ देशवासियों की कृपा से हो रहा है, आशीर्वाद से हो रहा है, उनकी बदौलत हो रहा है, उनकी ताकत से हो रहा है। परिवार के एक सदस्य के तौर पर मैंने कभी भी अपने आप को उस पद पर देखा नहीं, कल्पना भी नहीं की है और आज भी नहीं कर रहा हूं कि मैं कोई प्रधानमंत्री हूं। जब फाइल पर साइन करता हूं, एक जिम्मेवारी होती है, तब तो प्रधानमंत्री की दायित्व के रूप में मुझे काम करना होता है,
लेकिन उसके बाद फाइल जैसी चली जाती है, मैं प्रधानमंत्री नहीं रहता हूं, मैं सिर्फ और सिर्फ 130 करोड़ देशवासियों के परिवार का सदस्य बन जाता हूं, आप ही के परिवार के सदस्य के रूप में, एक प्रधान सेवक के रूप में, जहां भी रहता हूं काम करता रहता हूं और आगे भी एक परिवार के सदस्य के नाते परिवार की आशा आकांक्षाओं से जुड़ना, 130 करोड़ देशवासियों का परिवार, यही सब कुछ है मेरी जिंदगी में, आप ही है सब कुछ मेरी जिंदगी में, और ये जिंदगी भी आप ही के लिए है। और जब हमारी सरकार अपने 8 वर्ष पूरे कर रही है, तो आज मैं फिर से मैं इस देव भूमि से मेरा संकल्प भी दोहराऊंगा, क्योंकि संकल्प को बार बार स्मरण करते रहना चाहिए, संकल्प के कभी विस्मृति नहीं होनी चाहिए, और मेरा संकल्प था, आज है, आगे भी रहेगा, जिस संकल्प के लिए जीऊंगा, जिस संकल्प के लिए जूझता रहूंगा, जिस संकल्प के लिए आप सबके साथ चलता रहूंगा, और इसलिए मेरा ये संकल्प है भारतवासी के सम्मान के लिए, हर भारतवासी की सुरक्षा, उस हर भारतवासी की समृद्धि कैसे बढ़े, भारतवासी की सुख शांति की जिंदगी कैसे मिले, उसी एक भाव से गरीब दलित हो, पीड़ित हो, शोषित हो, वंचित हो, दूर सुदूर जंगलों में रहने वाले लोग हो, पहाड़ी की चोटियों पर रहने वाले, छोटपुर रहने वाले का दो परिवार हो, हर किसी का कल्याण करने के लिए जितना ज्यादा काम कर सकता हूँ उसको करता रहूं, इसी भाव को लेकर के मैं आज फिर से एक बार इस देव भूमि से अपने आप को संकल्पित करता हूं। साथियों, हम सभी मिलकर भारत को उस ऊंचाई तक पहुंचाएंगे जहां पहुंचने का सपना आजादी के लिए मर मिट जाने वाले लोगों ने देखा था।